Name is Ritima. Welcome to Ask Point channel. So here again there is a news. In this news अभी 28 दिसंबर को न्यूज़ आई थी कि उज्बेकिस्तान ने 18 चिल्ड्रंस डाइड ड्यू टू कफ सिरप मेड बाय इंडियन फर्म से उज्बेकिस्तान। तो उज्बेकिस्तान ने एक क्लेम किया था कि इंडिया की जो ड्रग्स वो सिरप है, जो कफ सिरप है, जो उसके कारण 18 चिल्ड्रंस की डेथ हुई है। तो ये मैं दो आर्टिकल्स को दो रिसोर्सेज से मैं आपको ये न्यूज़, ये जो आर्टिकल है इसको एनालाइज कर रही हूँ। एक तो मनी कंट्रोल से था और एक द हिंदू से लेकर के मैंने ये जो वीडियो है ये उन दोनों रिसोर्सेज से लिया गया है। तो हेल्थ मिनिस्टर ऑफ उज्बेकिस्तान ब्लेम्स द कफ सिरप डॉक-1 मैक्स मैन्युफैक्चर बाय द मैरियन बायोटेक फॉर द डेथ। तो उन्होंने क्या बोला कि मैरियन बायोटेक इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो वो कफ सिरप बना रही है जिसके कारण 18 चिल्ड्रंस की डेथ हुई है। तो जो उज्बेकिस्तान के जो हेल्थ मिनिस्टर थे वो क्या बता रहे थे, द चिल्ड्रन कंज्यूम एक्सेसिव अमाउंट ऑफ द कफ सिरप विच कंटेन इथाइलिन ग्लाइकॉल, कंटेन कर रहा था एक्सेसिव अमाउंट में, और सब्सटेंस दैट, और ये एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि कफ सिरप में नहीं होना चाहिए। दिस कम डे आफ्टर द पार्लियामेंट्री पैनल इन द गैम्बिया फाउंड अनएक्सपेक्टेबल लेवल ऑफ डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल एंड इथाइलिन ग्लाइकॉल। तो डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल और इथाइलिन ग्लाइकॉल मिला उनको कफ सिरप में, जो कि नहीं होता है। और ये जो सिरप था मेड बाय द हरियाणा बेस्ड मेडन फार्मा। तो ये हरियाणा में एक जो मेडन फार्मा है वहाँ की बेस्ड फार्मा कंपनी से का ये सिरप था। Here the cough syrup were linked to the incidence of acute kidney injury that is believed to be responsible for the death of at least 63 children in उज्बेकिस्तान। तो इसके कारण किडनी इंजरी हो जाती है जिसके कारण 63 चिल्ड्रंस की अब तक डेथ हो चुकी है। इंडिया हेल्थ मिनिस्टर ऑफिशियली सेड दे वर अवेयर ऑफ द रिपोर्ट फ्रॉम उज्बेकिस्तान बट डिक्लाइन कमेंट। पर उन्होंने ऐसा जो न्यूज़ थी ये अभी 28 दिसंबर तक की ये न्यूज़ थी। तो टोटल 18 आउट ऑफ 21 चिल्ड्रन विद एक्यूट रेस्पिरेटरी डिजीज हैव डाइड एज अ रिजल्ट ऑफ टेकिंग डॉक-1 मैक्स सिरप। कौन सी सिरप लेके? डॉक-1 मैक्स। इट वॉज फाउंड दैट द डिजीज चिल्ड्रन टू 2.5 to 5 ml of the drug at home for 2 to 7 days, 3 to 4 times a day, which exceed the standard dose of the drug for children. All children were given the drug without doctor prescriptions. बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के दी गई थी। Since main component of the drug is paracetamol, डॉक-1 max syrup was incorrectly used as an anti-cold remedy on the recommendation of the pharmaceutical seller, and this was the reason for the deterioration of the condition of the patient. तो वो कह रहे हैं कि जो इस कंपोनेंट में जो इस सिरप में जो मेन कंपोनेंट था वो पैरासीटामोल था, जो कि एंटी कोल्ड के लिए नहीं होता है। और फार्मेसी सेलर्स थे वो बिना रिकमेंडेशन के ये सिरप दे रहे थे। और इथाइलिन ग्लाइकॉल तो उसमें एक्सेसिव था, जो कि एक टॉक्सिन सब्सटेंस है। 95% concentrate solution can cause serious changes in the patient health such as vomiting, fainting. तो अकॉर्डिंग टू उज्बेकिस्तान हेल्थ मिनिस्टर की जो 1 kg के लिए 1 to 2 ml इतना खतरनाक है कि वो 90% तक वो खतरनाक हो सकता है, वो जो कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन है। और उससे पेशेंट को क्या हो रहा है, वॉमिटिंग होती है, वॉमिटिंग हो जा रही है, फेंटिंग हो जा रही है, इवन किडनी फेलियर हो जा रहा है, कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम क्रिएट हो जा रही है। और इसके कारण किडनी फेलियर, कार्डियोवास्कुलर प्रॉब्लम जैसी खतरनाक बीमारी हो जा रही है, मतलब इस तरीके सीरियस कंडीशन आ जा रही है। तो ये 28 दिसंबर की न्यूज़ थी। अभी आगे जो लेटेस्ट न्यूज़ आई है वो क्या है, उज्बेकिस्तान कफ सिरप रॉ मैरियन बायोटेक आस्क्ड टू कंप्लीटली हॉल्ट ड्रग प्रोडक्शन एट नोएडा। तो नोएडा में जो ड्रग प्रोडक्शन है
उसको कम्प्लीटली हॉल्ट रोकने के लिए बोल दिया गया है। तो क्या है इसके पीछे देखते हैं। अकॉर्डिंग टू द ऑफिशियल इन्वॉल्व्ड, जो ऑफिशियली जो इन्वॉल्व थे इसके इंस्पेक्शंस में ऑफ द प्लांट एट नोएडा, a deviation from the schedule M for good manufacturing practice was observed at Marion's plant। एक Marion's plant है कहाँ पर, नोएडा में, and the regulators have asked to stop the total production of this unit। इसकी यूनिट के टोटल प्रोडक्शन को रोकने के लिए बोल दिया। The Uttar Pradesh State Drugs Controller have observed Marion Biotech to completely halt the production। तो ये जो मैरियन का जो ये प्लांट है, ये नोएडा वाले प्लांट को इन्होंने हॉल्ट कर दिया है। और ये कब हुआ था, इंस्पेक्शन गॉट कंप्लीटली एट द मिडनाइट एंड आफ्टर इंस्पेक्टिंग द प्लांट द डिसीजन हैज बिकम टेकन टू कंप्लीटली हॉल्ट द ड्रग प्रोडक्शन एंड ऑफिशियल टोल्ड मनी कंट्रोल। तो यहाँ से जो ये आर्टिकल है मनी कंट्रोल से लिया गया, तो उनको बताया अ सेंट्रल ड्रग रेगुलेटर ऑफिशियल टोल्ड दैट द कंपनी में बी सर्व्ड अ शो कॉज नोटिस एज पर द ऑब्जर्वेशन ऑफ द इंस्पेक्शन रिपोर्ट। और उनको क्लेरिफाई करना पड़ेगा। तो जीएमपी नॉर्म्स जो है, व्हाट इज जीएमपी गाइडलाइंस, जीएमपी गाइडलाइंस। तो जीएमपी फुल फॉर्म ऑफ जीएमपी इज गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। तो गाइडलाइंस आर एसेंशियल टू इंश्योर द ड्रग्स आर प्रोड्यूस्ड टू ए कंसिस्टेंटली हाई क्वालिटी। तो कोई मिलावट ना हो, ड्रग में जितनी भी केमिकल्स डल रहे हैं उनका रेशियो एकदम प्रॉपर हो। तो जीएमपी ये इंश्योर करता है। तो जीएमपी गाइडलाइन शुड बी इम्प्लीमेंटेड एट ऑल स्टेजेस ऑफ द मैन्युफैक्चर processes to eliminate the possibility of risk that may not be detected during the clinical trial। जो क्लिनिकल ट्रायल में भी जो डिटेक्ट नहीं हो सकता, उससे भी ज़्यादा डीपली जीएमपी क्या की अपनी गाइडलाइंस होती हैं कि उससे क्या हो, मिनिमम से मिनिमम रिस्क हो। तो जीएमपी गाइडलाइंस को WHO बहुत स्ट्रांगली सपोर्ट करता है। और अगर जीएमपी गाइडलाइन के अकॉर्डिंग कोई भी गाइड आर नॉट करेक्टली इम्प्लीमेंट, देयर इज अ रिस्क दैट द पुअर क्वालिटी एंड द substandard pharmaceutical could make it or to the market and potentially cause damage of the health of the members of the public। तो poor quality medicine also cause governments and individual to waste their money। तो WHO उसको बहुत अच्छे से सपोर्ट करता है of GMP guidelines का, without which it claims it would be impossible to ensure that all the drugs have been manufactured to the same standard। और FDA फूड एंड ड्रग एजेंसी जो है, फूड एंड ड्रग एजेंसी जो है वो करंट जीपीए को डिफाइन कर रही है। CGMPA को करंट जो CGF गाइडलाइंस है उसको कौन डिफाइन कर रहा है, फूड एंड ड्रग एजेंसी। और जो ये गाइडलाइंस है आपको ये FDA की वेबसाइट में मिल सकती हैं। द ऑर्गेनाइजेशन सप्लाई इंफॉर्मेशन ऑफ CGMP गाइडलाइंस थ्रू द FDA स्मॉल बिजनेस रिप्रेजेंटेटिव एंड डिस्ट्रिक्ट ऑफिस which are located through the US and through the Center for Drug Evaluation and Research Office of the Competition Division of Manufacturing and Product Quality। और FDA also operate a number of outreach programs on CGMP guidelines। तो this is all over based on US ये पूरा US पर बेस्ड है। तो FDA क्या है, FDA फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन यूनाइटेड स्टेट की एक फेडरल एजेंसी है ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड ह्यूमन सर्विस। और इसका काम क्या है, पब्लिक हेल्थ के ऊपर काम करती है, जैसे कैफीन, टोबैको या फूड सेफ्टी के लिए जितना भी फूड प्रोडक्ट है उस पर कौन काम करता है, FDA काम करता है। और ये क्या है, US फेडरल एजेंसी है विच इज बेस्ड ऑन द डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ एंड ह्यूमन सर्विस। FDA का हेडक्वार्टर है व्हाइट ओक कैंपस और इसका हेडक्वार्टर है न्यू हैम्पशायर। तो इसका हेडक्वार्टर है व्हाइट ओक कैंपस न्यू हैम्पशायर में। तो GMP गाइडलाइंस होती है जिसके अकॉर्डिंग कोई भी ड्रग्स को बनाया जाता है, तो उसमें जो नॉर्म्स है उसको फॉलो करना पड़ेगा। और ये भी बोला है कि अपनी जो ये जो ड्रग्स बना रहे थे
तो जीएम नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो उनकी पोजीशन है इस समय उसको क्लैरिफाई करने के लिए बोला गया है. If the company license would be suspended, the official said the investigation in this matter is ongoing. The decision to ban the production at Marion Biotech plant was taken after 2 separate inspections were conducted by joint team of Central Drug Regulator and the Uttar Pradesh Drug Controlling and License Authority. तो गुड मैन्युफैक्चरिंग फर्मा जो होती है उसके एक नॉर्म सब जीएमपी प्रोसेस है, ये इसके अपने नॉर्म्स है, इसके अपने गाइडलाइंस है जिसके अकॉर्डिंग ड्रग्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है. तो फिर जो इंस्पेक्शन वाले जो ऑफिसर्स थे उन्होंने बोला कि आपको ये बताना पड़ेगा कि आप जो ये मैन्युफैक्चर कर रहे हैं ये इस पर खरी उतरती है, इन नॉर्म्स में खरी उतर रही है, आपके ड्रग्स की नहीं उतर रही है. और अगर परमानेंटली इसको अगर लाइसेंस सस्पेंड होता है तो इन्वेस्टिगेशन आगे पूरी चलेगी. ठीक है. और जो ये प्रोडक्शन बैन हुआ है ये किस के अंडर में हुआ? द इंस्पेक्शन वर कंडक्टेड बाय द ज्वाइंट टीम थी सेंट्रल ड्रग रेगुलेटर एंड द उत्तर प्रदेश ड्रग्स कंट्रोलिंग एंड लाइसेंस अथॉरिटी के अंडर में ये इन्वेस्टिगेशन हुआ. और आगे बताते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो इंक्वायरी कंडक्ट कर रही है और हम इस पर एक्शन लेंगे. सैंपल्स कलेक्ट कर लिए गए हैं और जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको अभी स्थगित कर दिया गया है, प्रोडक्शन को रोक दिया गया है और जो अदर प्रोसेसेस है वो अभी कंटिन्यू है. और ये स्टेटमेंट हसन राजा जो कि मैरियन बायोटेक फार्मा कंपनी की तरफ से उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है. लीगल हेड ऑन द सिरप डेथ इन द उज्बेकिस्तान. जो डॉक 1 मैक्स का जो सिरप है वो टेस्टिंग के लिए भेज दिया गया है. टू रिलीज द टेस्टिंग लैब चंडीगढ़ भेजा गया फॉर कंटेमिनेशन एज इट वाज डन इन द केस ऑफ गैम्बिया. तो उज्बेकिस्तान के हेल्थ मिनिस्टर ने ऑलरेडी 18 चिल्ड्रंस के बारे में क्लेम किया था कि ये इंडियन ड्रग सिरप के कारण हुआ है. with the acute respiratory disease died after drinking a cough syrup manufactured in Noida-based Marion Biotech. So this is all over about the latest update of Doc 1 syrup, Doc 1 Max cough syrup, जिसके लिए उज्बेकिस्तान ने इंडिया पर ये क्लेम किया था कि उनकी इस ड्रग्स के कारण 18 बच्चों की डेथ हो गई है. अब जब इंडिया की गवर्नमेंट ने और ड्रग्स कंट्रोलर जो ड्रग्स सेंट्रल ड्रग रेगुलेटर्स हैं और उत्तर प्रदेश जो भी इन्वेस्टिगेशन हुआ तो उसमें ये पता चला कि जो नोएडा में जो ये प्लांट है मैरियन का, वहाँ पर की जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको रोक दिया गया है और उस पर आगे लीगल एक्शन चल रहा है. मिनिस्टर ऑफ हेल्थ ऑफ उज्बेकिस्तान said primarily laboratory studies have shown that these series of the Doc 1 syrup containing. So thank you so much for watching my channel. Do like, subscribe to my channel.